गाइस टाइम आसी गलानी देखो 1:58 जस्ट है एबे भाई बहुत जोर से वर्षा पकेलानी आ धीरे धीरे घड़घड़ी साउंड भी बहुत जोर से कर पाउंजी जेमता गोटे छोट छुआ बास बास मत माने पाउंजी खेला पिंधिकी जो गोटे छोट छुआ दौड़ी जाए भाई सत कथा विश्वास करेनि खाली आम कैंप एपट सेपट चारिपटर खाली एपट सेपट घुरुची। हाँ बा हे गाइस जय जगन्नाथ गोटे बहुत ही बढ़िया फ्रेश लोक आपको स्वागत करुच्ची। आज देखो के आमर प्रिपेरेसनटा देखो तो मुझे आज घर को आसती आ कैंपिंग जाऊँ घर सब सामान जाऊँ देखो एपटे गुड्डू अच्छी श्रीकांत जाऊँ गोटे बहुत ही बढ़िया खतरनाक प्लेस को चलतु है वीडियो को एंजॉय करूँ रात कौन कौन सब घटना घटुची आप निश्चित देखा पाए। चलो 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 आउ लेट नहीं चलो जीवा देखो भाई कौ सिचुएसन आम जाऊँ सब जिनस पत्र कड़ा धरा देख सिचुएसन देख मैंने जिनस एत पूरा ओभरलोड एटा पूरा घर जिनस गुड़ा ना तो चलो जी फटाफट जा राति बहुत भी है रोसे अच्छे रोसेबास अच्छे आज पूरा बहुत मजेदार वीडियो चलो देखिए आम आसी कौ जगार पहुँचु पूरा सुनसान एरिया चारिआडे खाली अंधार आम केवल 3 जन देखो श्रीकांत पचर बस गाँव शेष मुंडे जो आपको देखी दिए मुझे डिस्क्रिप्शन लिंक देदेवी कालिदासपुर जंगल दिन में आप देखिए भ्यूटा आ बर्तमान आम राति आसचु से कैंपिंग करने फाइनाली आम डेस्टिनेशन आसी पहुँची गले मैंने राति तो से किसी देखा जाऊनी ठीक से गाड़ी लाइट फोन लाइट आम चलू आउ कैंपिंग रे जो लाइट लगे वो आंसू तो यही जगह कर ये जगह ठीक अच्छे वो परिस्थिति आम जो कैंपिंग हम से बाटा भाई बर्तमान स्मृति भाई पूरा रेडी स्मृति भाई पूरा बर्तमान रेडी फाइनल से हम रूम सृष्टि वाला गडु चंती हमर 46 छाड़े नो टेंशन भाई हटे पड़ो ना ऊपर गरम लगे ना गाइस फाइनली देखो हम टेंट रो सेटअपटा हो सारी तो देखिए तो सेपटे दी बातरा अबे टेकु न वीडियो देखो जल्दी जल्दी काठ काठ आनु भांगी मु जाऊँ तू आसुन जाऊँ खाली पेंट टे भांगी दिए मो जिनस तो जानते सब जत्न तमें जाओ मु टेंट रे ये सब सजाड़े ना ना एटी तो मशा भी नहीं खाली पवन हल्का मार जगह मस्त जगह हाँ सारा ऐसे साला घूमे तो भी दिखाएंगे शॉर्ट शॉर्ट दी हम पिंचन ये बस सेती हां तो कोन आ दो अदर रसुण पेस्ट बस सेती रो तेल डब डब होउजी खाली तेलर साउंडटा खाली सुबा होउची टक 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 तेल फुटु जा किछि नुन तेल खा ले कोराडा पर टिके टाइम नबो एउडा हला आउ सब सिजु आउट हां आउट सिजु रो ना पळेयो खाली अथुबा छाड़ी दे टिके छाड़ी खाली बा जिबा एबी कॉलेज ए देख देखु ना बुझिला ना भाई काली सकाळे जिबा ना एबी कॉलेज सकाळे केता जिबा केतले जिबा
बहुत पानी बाहर गैस रे देखु गोटे छोटिया चूल्हा गोटे गैस देखु बढ़िया बढ़िया बिना रुए कौच जड़े हाथ मारे देखिए बढ़िया लगे बिना लुण हलदी भाई बढ़िया टेस्ट कौन कुछ आवश्यक ना ये लुण खाଇବା देह प्रति भी भल गांधी कहते लुण अधिक खाओनी तो देखिपे आम भर को आस सारीचु टेंट भर को ओहो आ सांग मैंने केमी लगुच पूरा बिंदास सांग पूरा वंडरफुल एंजॉयटा आजिकार एंजॉय माने सब दिन पे मन रही हमर आज पुनी हमर फास्ट नाइट कैंपिंग फास्ट नाइट गोटे जंगल भितर जंगल छोट जंगल आपण देखि दे कालिदासपुर जंगल माने बहुत रेस्टोरेंट लिंक देबी बहुत गोटे भूल होई हमर रोसेर लुण हलदी रे हलदी आ लुण रे जो रोसेटा हिला आपण माने दिखाई थंदे आपण माने भी से माने ता टेस्ट जानि परथंदे सिकंद बाबू कहबे कि ता टेस्ट कोबल थिले से आम अति सुंदर अति उत्तम जो गाइस टाइम आसी गेलानी देखंतु 1:58 जस्ट हला एबे आ सब सोई जाई पड़लानी देखंतु एपटे श्रीकांत सोई पड़ीची गुड्डू भी सोई पड़ीची पूरा फा मुझे देखु चाहिए पूरा आम तो निद होता हठात किना कौन भाई भांगीगला तो बाहर शोबार तो अभ्यास ना से भी किंतु भाई लाइफ फास्ट नाइट कैंपिंग भाई बहुत ही बढ़िया लगुच आपड़ के करूँ नाइट कैंपिंग बहुत ही बढ़िया लगे आपको एक्सपीरियंसटा कौड़ा आप निश्चित देखा भाई बाहर रोची मो गाड़ी सगर एवं भाई बहुत जोर से वर्षा पकेला धीरे धीरे घड़घड़ी साउंड भी बहुत जोर से कर भाई घड़घड़ी की बहुत जोर से डर लगे मत सतरे भाई एमान दीटा पूरा शुई पड़े आउट ऑफ सिलेबस वर्षा साउंड तो आप शुणी पारे और घड़घड़ी भी मारुची धीरे धीरे ए भाई केत से घड़घड़ी मारुची गोटे राति पूरा अनिद्रा मत निद आसुनि मत एगुड़ा सब शुणा बढ़िया लगे पवन साउंड ता सहित चढ़ई मान किचिर मिचिर साउंड बढ़िया लगे टे शुझी पुणी तो भाई टे शुझी पुणी तो बाबू बर्तमान उठिले पुणी कौन शई पड़ल ये पटे घुमुड़ी मार उठ रोल सकाल सकाल पुणी वर्षा आरंभ हो जापारन जमार टेंट बाहर को देखो काली राति तो जहाँ नाकेदम कर वर्षा पुणी सकाल सकाल आरंभ हो रातिटा कौला कटिला कौन दीद तो भांगुनी कि साउंड होता तुमको तो जहाँ सुबह सुबह मैंने मत पाउंजी जमी गोटे छोट छुआ बास बास मत मैंने पाउंजी खेला पिंधिकी जो गोटे छोट छुआ दौड़ी जाए भाई सत कथा विश्वास करेनि खाली आम ये कैंप एपट सेपट चारिपटर खाली एपट सेपट घुरुची हाँ बा पूरा झमझम धुसता से साउंड होता दुम दुम करी झमझम करी मु डाकुची उठ मत ठीक से बुझी तो दी जन डाकुची मत डर लगुए मुझे मुझे डाकु देनी हाँ तो शुणी खाई
गुड्डू एटी देखि पारे रील करुच्ची टेंट भितर बाबू आम रील करपटे देख गुटुली गुटुली मुझे कूण बसी बसिकी मजा नौ वर्षा वर्षा जो पकाऊँ देखु देखुं कि ना वर्षा पकाऊँ कौली सकालू सकालू नजारा देखु केते सुंदर नजारा हा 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 देखुं एपटे देख पवन भी सुलसुलिया पवन दौची मजा ये जगार आसी कैंपिंग करूँ बढ़िया लगुच लाइफ जदि एंजॉय एक्चुअल एंजॉयटा कौन जानापी चाहूँगी ताहले गोटे रात नाइट कैंपिंग करूँ जंगल जंगल हो सी बीच गोटे नेचर भाइब जो जगह दो से जगह करूँ पूरा लगे बर्तमान से दी जन मैगी कर भितर मैगी आनी मैगी नहीं तो इपी आनी तो सेटा बर्तमान प्रस्तुति चली मु बाहर अच्छी तो भीतर को जी खाली गैंफेबी आमर पानी भी सरला मुझे जी पानी आने को पानी आनले जाकि रोषे हम तापर गैंफा हम चलो जीवा पानी आने आसती भाई पानी नवा देखु आग जगर अवस्था देखु आ पछ जगर अवस्था देखु केते काद हो तो पुणी आसबे ये रास्ता कौन हम देखा गाड़ीटा भाव से रखीदे आसबि तो यही जगह आम टेंट मरा होता देखो से जगह पूरा सुखिला अच्छी तौक ठोपे भी पानी जाइनी एपटे श्रीकांत देखु कंथा पंथा धरिकी एपटे देखु काली राति कौड़ा बीतला रे बाबा पूरा भयानक आउटे आम टेंट भी पूरा भितर पूरे देचु पैकिंग कर देचु टेंट टी को सिचुएसन देखु बर्तमान आमको जावाक पड़ुची गुड्डू पाखे आसी पहुँचे गुड्डू फोनटा कहीं कर रख फोन रख श्रीकांत आगर चलती पाखर किसी नहीं जा कंथा फंथा गोटे नहीं जा जीवा A few moments later. तो गाइस फाइनली आम आसी पहुँच जाइचु नरसिंहपुर मार्केट रे देखि पारुथिबे अवस्था कौन ओ एबे गुड्डू बहुत लागे गोटे मनीष भली लगला फील है वर्षा हईराण रास्ता वर्षा नहीं रास्ता हईराण ओवरऑल वीडियो आपको केमी लगे निश्चित लाइक और कमेंट शेयर माध्यम आ सब्सक्राइब को भूलिए ना बेल आइकन को निश्चित दबाइबे तो कि बहुत सारा भल पाई दिंतु आगे मुझे बहुत भल भल कंटेंट आने आपन को वीडियो भल लगे आउ थे बहुत सारा भल पाइबे देवे और लाइक कमेंट शेयर माध्यम जनईदेवे तो रही लव यू ऑल जय जगन्नाथ पुणी देखा आउ गोटे बहुत ही बढ़िया फ्रेश ब्लॉग रे चलो बिंदास रे लाइव को जियो देखा पुणी आउ थे।